वंश न्यूज दलित पीडित व शोषित जनतेचा खनखनीत आवाज मी नामांकन दाखल केला आहे आप बात की मगर दह वर्ष जो जाना। या नरेंद्र मोदी साहब सरकारी संस्था कर सरकारी संस्था का वापर कर विरोधी पक्षां संपना जेल नामांकन दाखिल किया है क्या मान रहे हैं आप अभी जीत कितनी बड़ी होगी मुझे लगता है कि नामांकन पत्र दाखिल हुआ है और उसके ऊपर से ही आज अंदाजा लगा सकते हैं कि इस नागपुर का शहर का सामान्य आदमी जो न्याय की प्रतीक्षा में है पिछले दस सालों में जो मोदी सरकार ने जो देश को खराश करने का काम किया है इस देश की लोकशाही ये देश के विरोधी पक्ष खत्म करने का काम किया है कई लोगों को जेल में डाला है को पकड़कर सरकारें गिराई है और ये नंगा नाच पूरा देश की जनता अपने आंख से रही है जिन्होंने 10 साल पहले मोदी सरकार को यहाँ पर बिठाया था और संवैधानिक संस्था का गैर वापर कर, कर विरोधी पक्ष पर अटैक करके कोई विरोधी पक्ष नहीं रहेगा सिर्फ मैं अकेला रहूंगा इस भूखिका में नरेंद्र जी मोदी है और सारे देश की जनता इनके खिलाफ है सारे देश के पक्ष एक साथ लोकशाही बचाने के लिए संविधान बचाने के लिए ये चुनाव लड़ रहे हैं ये विचारधारा का चुनाव है एक तरफ की विचारधारा है जो बोलती है कि हमें संविधान बदलाना है चार सौ पार करके हम संविधान बदलाएंगे और कांग्रेस और उसके सब साथी लोग बोलते हैं संविधान की हमें रक्षा करना है इस देश देश में लोकशाही साबित रखना है आम आदमी को न्याय देना है आम आदमी की जरूरतें पूर्ण करना है इसके ऊपर चुना नितिन गडकरी जो है वो विकास है नितिन गडकरी लेकिन आप कह रहे कि आपको विकास के ऐसा क्यों कह रहे हैं आप मुझे लगता है की जो भी जनप्रतिनिधि छून आएगा दस साल पहले इस नागपुर में चार बार सांसद विलास मुत्तेमार साहब थे विलास राव जी कि राज्य के, के मुख्यमंत्री थे मैं भी इस शहर का उस जमाने में मेयर रहा करता था इस शहर में विकास की शुरुआत किसने की साढ़े तीन सौ करोड़ के आई की योजना इस शहर में लाके यह सुंदर शहर बनाया टॉप टेन सिटी में इस शहर का नाम आया मुत्तेमार साहब ने मियान का पाया बनने की मेट्रो के की सीपीआई दस साल में नहीं हुआ है और दस साल में अगर कोई करता है जो भी जनता जनप्रतिनिधि को चुन के देती तो उसका कर्तव्य रहता है कि उसको जो अधिकार प्राप्त होता है उस अधिकार के माध्यम से अपने मतदार संघ का विकास करे नहीं तो जनता चुन के गाइक ले देगी या ये पार्टी का हो या वो पार्टी का हो तो के दस साल में नहीं हुआ है इसकी नींव कांग्रेस ने रखी है कांग्रेस ने सब ला के रखने के बाद दस साल में इन्हें जो भी किया होगा तो उसका क्रेडिट लेने का काम ये तो आजादी भी हमने दिलाई बोलते मोदी जी बोलते हैं कि ये सारा देश मैंने दस साल में बनाया उसके पहले देश में कुछ भी नहीं था ऐसी उनका कहना और इसी विचारधारा के हुकुमशाही के खिलाफ इस देश की जनता जाग उठी है और नागपुर शहर की जनता जाग उठी है। आपने देखा होगा इस रास्ते ने पांच लाख का मार्जिन मिलेगा ऐसा दावा किया है अब मुझे बताओ पांच लाख का मार्जिन इसके पहले कभी नहीं चुन के पांच लाख वोट लेते वो अभी उनको बोलने को कुछ भी बोलते मगर इस शहर की जनता जो गुर्मी के साथ रहता है पहले बोलते थे की यहाँ मेरे खिलाफ चुनाव लड़ने नहीं यानी सब नीचे हम राजा है अभी बोलते हैं हम पांच लाख से आएंगे तो इस दे इस शहर में तेरह बार कांग्रेस का सांसद चुन के आया है इस शहर की विचारधारा कांग्रेस है और मुझे लगता है आने वाले दिनों में उसका नतीजा आपके आग के आ गया है जो हैंग्रेस विचाराच शहर नेह रह है और तो आता जेव विचारा लड़ाई सुरू हो तो इधर कांग्रेस का विजय महाविकास आघाड़ी का विजय रहें चित्र आज अपन पहतो है विकास कोणाचा झाला जे विकासाचे गुणगान गातात आहेत बीजेपीचे नेता लोक त्यांना माझा सवाल आहे की कि नागपूरकरांचा किती विकास झाला आणि त्यांचा स्वतःचा देशात आणि विदेशात आणि नागपुरात किती विकास झाला ते पण यादी त्यांना जाहीर करा करावं लागणार आहे नागपूरकरांचं किती नुकसान त्यांनी केलं नागपूरमध्ये हे टेम्परेचर वाढवण्याचं काम कोणी केलं आज पहिलेच नागपूरमध्ये सगळ्यात उष्ण परिस्थिती राहायची सिमेंटचे रस्ते बनवून म्हणाले की ऐंशी वर्ष हे रस्ते चालणार आज नागपूरमध्ये सगळे रस्ते खोदले गेलेले आहेत सगळे ट्रॅफिक जाम आहे त्यामुळे विकासावर त्यांनी चर्चाच करू नये नाही तर त्यांना <laughs> अडचण निर्माण होईल असा आमचा सल्ला त्यांना आहे एक पण दोन हजार चौदा मध्ये मोदीजींनी जे आश्वासन या देशाच्या दिलेलं होतं काळा दनानो पंधरा लाख रुपये गरिबाच्या खात्यात टाकू टाकले नाही तरी शेतकऱ्यांचं कर्ज माफ करू अजिबात नाही आज आपला देश हा बेरोजगार देश निर्माण करण्याचा दहा वर्षामध्ये त्यांनी तो मानस निर्माण करून त्याला पूर्ण केलं बेरोजगारी सिगेला पोहोचली या सगळ्या प्रश्नाचं उत्तर त्यांना द्यावं लागणार आहे लोकशाहीच्या चारही स्तंभाला त्यांनी हलवलेला आणि ते सगळी जनता जाणत आहे नागपूरची जनता ही सुजाण आहे आणि हा नरेंद्र मोदीचं सरकार देशामध्ये हा सगळं पाप करत असताना या नागपूरचा प्रतिनिधी सगळ्यांना स्वतःला आपल्याला बलाढ्य समजत होते प्रधानमंत्र्याचा उमेदवार मीच आहे असं दोन हजार चौदा मध्ये सांगितलं दोन हजार एकोणीस मध्येही सांगितलं प्रधानमंत्री तर झाले नाही पण देशाच्या संविधानिक व्यवस्थेला संपवण्यासाठी जी पावलं नरेंद्र मोदींनी उचलली त्या सगळ्या पावलाला यांनी समर्थन केलेलं आहे त्या पापाजे वाटेकरी हे पण आहेत आणि म्हणून नागपुरात मध्ये आज जी काही परिस्थिती आहे ती भाजपच्या विरोधात आहे नरेंद्र मोदीच्या सरकारच्या विरोधात आहे निहान वगैरे सगळे प्रश्न निघणार आहेत विकासामध्ये विकासावर चर्चा त्यांनी करूच नाही माझा सल्ला आहे त्यांना केला तर त्याचं उत्तर आमच्याकडे आहे सगळे देशात विदेशात नागपुरात काय काय विकास झालेला आहे कोणाचा तो आमच्याजवळ सगळी माहिती आहे त्यामुळे विकासावर आलंच नाही पाहिजे असा सल्ला आमचा आहे त्यांना पण तरी सुद्धा आणली चर्चा विचारावर चर्चा आणावी काय संघानी काय भाजपनी काय या देशावर दहा वर्षामध्ये या व्यवस्थेला कसे किंतेरा वाजवले त्या सगळ्या विषयावरची चर्चा आम्ही करू आणि भाजपला कशा मतदान करायचं महागाई कमी केली बेरोजगारी संपवली शेतकऱ्यांना न्याय दिला असं कुठलंही चित्र आज नाही उलटी गरिबी या देशामध्ये वाढवली आणि मुठभर लोकांना श्रीमंत केलं जीएसटी सारखा कायदा आणून या देशामध्ये तुम्ही सर्वसामान्य लोकून आपल्या मित्रांना पोचणारं हे सरकार जे आहे नरेंद्र मोदीचं आणि भाजपचं त्याला आता जनता परास्त केल्याशिवाय शांत बसणार नाही आणि म्हणून ही लढाई आपण मला अशी म्हणत होतो गडकरी वर्सेस विकास ठाकरे ही लढाई तीन आई आहे ही अंगाच्या विरोधात काँग्रेस आणि महाविकास आघाडी इंडिया अलायन्स ही लढाई लढते आहे आणि या लढाईमध्ये

पांच जो व्यवस्था है युवा है महिला है किसान है गरीब है मजदूर है ऐसे पांचों व्यवस्था के लिए हमने 25 गारंटी दी है और वो गारंटी हमारे नेता राहुल गांधी जी ने जो देश का सफर किया है पदयात्रा की है गरीबों को गले लगाया है किसानों को लगाया है युवाओं को लगाया है महिलाओं को लगाया है उनका दर्द समझकर लोगों की भावनाओं को हमने गारंटी में उतारा है और महिलाओं को हर साल गरीब महिला को एक लाख रुपए देने का हमने वादा किया है बेरोजगारों को नौकरी देने का वादा हमने किया है नौकरी नहीं दी तो उनको हर महीने में पैसे कैसे देने का वो वादा हमने किया है किसानों को हमने एमएसपी देने का वादा किया है किसान का कर्जा माफ करने का वादा किया है तो ऐसे 25 वादे हमने किए और वो पूरे करेंगे उनके जैसे जुमलेबाजी हम नहीं करेंगे और इसलिए जनता का विश्वास समझ रहे इस बार कांग्रेस का उम्मीदवार हम किसके जैसे घोषणा नहीं करते चालीस लाख नहीं है तुम्हें हारे होते साढ़े चार गडकरी ने घेतले साढ़े चार लाख तुम्हें घेतले ठाकरे साहब कितने मत भेरा है क्या शा प्रवृत्ति देशा मे मैंने उम्मेदवार विरोधक प्रवृत्ति का नाश नागपुर जनता होने वाले विकास बहुमत मिल परिस्थिति आज है तुम्हारा का शुरुआत ये नागपुर से होने वाली है जहां नागपुर से ये जो यहां से जो गलत विचारधारा के साथ जो चलाया जा रहा था उसका जवाब बाबा साहब अंबेडकर के दीक्षा भूमि से दिया जाएगा ये संकल्प हम लोगों ने लिया है और आज आपने देखा होगा कि जो लोग यहाँ पर आए हैं ये खुद आए हो किसी को लाए हुए लोग नहीं है ये जन आंदोलन यहाँ पर इस चुनाव में आपको देखने मिलता है और ये जन आंदोलन एक परिवर्तन पूरे देश में करेगा इस तरह का माहौल आज हमारे उमेदवार विकास ठाकरे है देखाल जास्तीत जास्त लाइक करा शेअर करा आणि आमचे यूट्यूब चॅनल सब्सक्राइब करा धन्यवाद